நமஸ்காரம், அடி என் ராமானுஜதாசன். இன்னைக்கு தான் கிருஷ்ண ஜெயந்தி. இன்னைக்கு ஸ்ரீமத் பகவத்கீதையோட 18வது அத்தியாயமான மோக்ஷ சந்நியாச யோகத்தை சேவிக்கலாம். முதல்ல பெருமாள் தாயார் ஆச்சாரியால சேவிச்சுட்டு ஆரம்பிக்கலாம். யஸ்யா பவத் பக்த ஜனார்த்தி ஹந்துஹு பிதத்வமன்யேஷ்வ விசார்ய தூர்ணம் ஸ்தம்பே அவதார ஸ்தமனன்ய லப்யம் லக்ஷ்மீ நிருசிம்ஹம் சரணம் பிரபத்யே வேதாந்த தேசிக யதீந்திர கடாக்ஷ லப்தத்ரயந்த சார மனவத்ய குணம் புதாக்ரியம் நாராயணாத்யயதி துரிய கிருபாபிஷிக்தம் ஸ்ரீரங்கநாதயதி சேகரமாஷ் யாமஹ ஓம் ஸ்ரீ பரமாத்மனே நமஹ. அத அஷ்டாதசோத்யாயஹ மோக்ஷ சந்நியாச யோகஹ. அர்ஜுன உவாச சந்நியாசஸ்ய மஹாபாஹோ தத்வமிச்சாமி வேதிதும் த்யாகஸ்ய ச ஹ்ருஷிகேஷ ப்ருதக்கேஷி நிஷூதன. ஸ்ரீ பகவான் உவாச காம்யானாம் கர்மணாம் ஞாஸம் சந்நியாசம் கவயோ விதுஹ சர்வ கர்ம ஃபல த்யாகம் ப்ராஹுஸ்த்யாகம் விசக்ஷணாஹ த்யாஜ்யம் தோஷவதித்யேகே கர்ம ப்ராஹுர்மனீஷிணஹ யஜ்ஞ தான தபஃ கர்ம ந த்யாஜ்யமிதி சாபரே நிச்சயம் ஸ்ருணுமே தத்ர த்யாகே பரத சத்தம த்யாகோ ஹி புருஷ வ்யாக்ர த்ரிவித சம்ப்ரகீர்த்திதஹ யஜ்ஞ தான தபஃ கர்ம ந த்யாஜ்யம் காரியமேவ தத் யஜ்ஞோ தானம் தபஶ்சைவ பாவனானி மனீஷிணாம் ஏதான்யபி து கர்மாணி சங்கம் த்யக்த்வா ஃபலானி ச கர்த்தவ்யானீதி மே பார்த்த நிஷ்சிதம் மதமுத்தமம் நியதஸ்ய து சந்நியாஸஹ கர்மணோ நோபபத்யதே மோஹாத் தஸ்ய பரித்யாகஹ தாமஸஃ பரிகீர்த்திதஹ துக்கமித்யேவ யத் கர்ம காயக்லேஷ பயாத்யஜேத் சக்ருத்வா ராஜஸம் த்யாகம் நைவ த்யாக ஃபலம் லபேத் காரியமித்யேவ யத் கர்ம நியதம் க்ரியதே அர்ஜுன சங்கம் த்யக்த்வா ஃபலம் சைவ சத்யாக சாத்விகோ மதஹ ந த்வேஷ்ட்ய குஷலம் கர்ம குஷலேனானுஷஜ்ஜதே த்யாகீ சத்வசமாவிஷ்டஹ மேதாவீ சின்ன சம்சயஹ நஹி தேஹ பர்தா சக்யம் த்யக்தும் கர்மாண்ய சேஷதஹ யஸ்து கர்ம ஃபல த்யாகீ சத்யாகீத்யபிதீயதே அனுஷ்டமிஷ்டம் மிஸ்ரம் ச த்ரிவிதம் கர்மணஃ ஃபலம் பவத்யத்யாகினாம் ப்ரேத்ய நது சந்நியாசினாம் க்வசித் பஞ்சைதானி மஹாபாஹோ காரணானி நிபோதமே சாங்க்யே க்ருதாந்தே ப்ரோக்தானி சித்தயே சர்வ கர்மணாம் அதிஷ்டானம் ததா கர்த்தா கரணம் ச ப்ருதக் விதம் விவிதாஶ்ச ப்ருதக் சேஷ்டாஹ தெய்வம் சைவாத்ர பஞ்சமம் ஶரீர வாங் மனோ பிரியத் கர்ம ப்ராரபதே நர ஞாயம் வா விபரீதம் வா பஞ்சைதே தஸ்ய ஹேதவஹ தத்ரைவம் சதி கர்த்தாரம் ஆத்மானம் கேவலம் து யஹ பஶ்யத்ய க்ருத புத்தித்வாத் ந ஸ பஶ்யதி துர்மதிஹி யஸ்ய ந அஹங்க்ருதோ பாவஹ புத்தர் யஸ்ய ந லுப்யதே ஹத்வாபி ஸ இமால்லோகான் ந ஹந்தி ந நிபத்யதே ஞானம் ஞேயம் பரி த்ரிவிதா கர்ம சோதனா கரணம் கர்ம கர்த்தேதி த்ரிவித கர்ம சங்கிரஹ ஞானம் கர்ம ச கர்த்தா ச த்ரிதைவ குண பேதத்ஹ ப்ரோச்யதே குண சங்க்யானே யதாவத் ஸ்ருணுதான்யபி சர்வ பூதேஷு யேனைகம் பாவமவ்யயமீக்ஷதே அவிபக்தம் விபக்தேஷு தஜ்ஞானம் வித்தி சாத்விகம் பிருத்தக்த்வேன து யஜ்ஞானம் நானாபாவான் பிருத்தக்விதான் வேத்தி சர்வேஷு பூதேஷு த
तज्ज्ञानं विद्धिराजसं यत्तु कृत्स्नवदेकस्मिन् कार्ये सक्तमहैतुकम् अतत्वार्थवदल्पं च तत्तामसमुदाहृतं नियतं संगरहितं अरागद्वेषतः कृतं अफलप्रेप्सुना कर्म यत्तत्सात्विकमुच्यते यत्तु कामेप्सुना कर्म साहंकारेण वा पुनः क्रियते बहुलायासं तद्राजसमुदाहृतं अनुबंधं क्षयं हिंसां अनवेक्ष्य च पौरुषं मोहादारभ्यते कर्म यत्तत्तामसमुच्यते मुक्तसंगो नहं वादी धृत्युत्साहसमन्वितः सिद्ध्यशुद्ध्योर्निर्विकारः कर्ता सात्विक उच्यते रागी कर्म फलप्रेप्सुः लुब्धो हिंसात्मको शुचिः हरुषशोकान्वितः कर्ता राजसः परिकीर्तितः अयुक्तः प्राकृतस्तब्धः शठो नयुष्कृतिकोलसः विषादी दीर्घसूत्री च कर्ता तामस उच्यते बुद्धेर्भेदं धृतेश्चैव गुणतस्त्रिविधं शृणु प्रोच्यमानमशेषेण पृथक्त्वेन धनञ्जय प्रवृत्तिं च निवृत्तिं च कार्याकार्ये भयाभये बन्धं मोक्षं च या वेत्ति बुद्धिः सा पार्थसात्विकी यया धर्ममधर्मं च कार्यं चाकार्यमेव च अयथावत् प्रजानाति बुद्धिः सा पार्थराजसी अधर्मं धर्ममिति या मन्यते तमसावृता सर्वार्थान् विपरीतांश्च बुद्धिः सा पार्थ तामसी धृत्या यया धारयते मनः प्राणेन्द्रियक्रियाः योगेनाव्यभिचारिण्या धृतिः सा पार्थ सात्विकी यया तु धर्मकामार्थान् धृत्या धारयतेऽर्जुन प्रसङ्गेन फलाकांक्षी धृतिः सा पार्थ राजसी यया स्वप्नं भयं शोकं विषादं मदमेव च न विमुञ्चति दुर्मेधा धृतिः सा पार्थ तामसी सुखं त्विदानीं त्रिविधं शृणु मे भरत ऋषभ अभ्यासाद्रमते यत्र दुःखान्तं च निगच्छति यत्तदग्रे वृषमिव परिणामे मृतोपमं तत्सुखं सात्विकं प्रोक्तम् आत्मबुद्धिप्रसादजं विषयेन्द्रियसंयोगात् यत्तदग्रे मृतोपमं परिणामे वृषमिव तत्सुखं राजसं स्मृतं यदग्रे चानुबन्धे च सुखं मोहनमात्मनः निद्रालस्य प्रमादोत्थं तत्तामसमुदाहृतं न तदस्ति पृथिव्यां वा विविदेवेषु वा पुनः सत्त्वं प्रकृतिजैर्मुक्तम् यदेभस्यात्रिभिर्गुणैः ब्राह्मणक्षत्रियविशां शूद्राणां च परन्तप कर्माणि प्रविभक्तानि स्वभावप्रभवैर्गुणैः शमोदमस्तपशौचं क्षान्तिरार्जवमेव च ज्ञानं विज्ञानमास्तिक्यं ब्रह्मकर्मस्वभावजं शौर्यं तेजोधृतिर्दाक्ष्यं युद्धे चाप्यपलायनं दानमीश स्वरभावश्च क्षात्रं कर्म स्वभावजं कृषिगौरक्ष्यवाणिज्यं वैश्यकर्म स्वभावजं परिचर्यात्मकं कर्म शूद्रस्यापि स्वभावजं स्वे स्वे कर्मण्यभिरतः संसिद्धिं लभते नरः स्वकर्म निरतसिद्धं यथा विन्दति तच्छृणु यतः प्रवृत्तिर्भूतानां येन सर्वमिदं ततं स्वकर्मणा तमभ्यर्च्य सिद्धिं विन्दति मानवः श्रेयान् स्वधर्मो विगुणः परधर्मात् स्वनुष्ठितात् स्वभावनियतं कर्म कुर्वन्नाप्नोति किल्बिषं सहजं कर्म कौन्तेय
सदोषमपि न त्यजेत् सर्वारम्भा हि दोषेण धूमेनाग्निरिवावृताः असक्तबुद्धः सर्वत्र जितात्मा विगतस्पृहः नैष्कर्म्यसिद्धिं परमां संन्यासेनाधिगच्छति सिद्धिं प्राप्तो यथा ब्रह्म तथाप्नोति निबोधमे समासेनैव कौन्तेय निष्ठाज्ञानस्य या परा बुद्ध्या विशुद्धया युक्तः धृत्यात्मानं नियम्य च शब्दादीन् विषयांस्त्यक्त्वा रागद्वेषौ व्युदस्य च विविक्तसेवी लघ्वाची यतवाक्कायमानसः ध्यानयोगपरो नित्यं वैराग्यं समुपाश्रितः अहंकारं बलं दर्पं कामं क्रोधं परिग्रहं विमुच्य निर्ममः शान्तः ब्रह्मभूयाय कल्पते ब्रह्मभूतः प्रसन्नात्मा न शोचति न काङ्क्षति समः सर्वेषु भूतेषु मद्भक्तिं लभते परां भक्त्या मामभिजानाति यावान्यश्चास्मि तत्त्वतः ततो मां तत्त्वतो ज्ञात्वा विशते तदनन्तरं सर्वकर्माण्यपि सदा कुर्वाणो मद्व्यपाश्रयः मत्प्रसादादवाप्नोति शाश्वतं पदमव्ययं चेतसा सर्वकर्माणि मयि सन्न्यस्य मत्परः बुद्धियोगमुपाश्रित्य मच्चित्तः सततं भव मच्चित्तः सर्वदुर्गाणि मत्प्रसादात्तरुष्यसि अथ चेत्त्वमहङ्कारात् न श्रोष्यसि विनङ्क्ष्यसि यदहङ्कारमाश्रित्य न योत्स्य इति मन्यसे मिथ्यैष व्यवसायस्ते प्रकृतस्त्वां नियोक्ष्यति स्वभावजेन कौन्तेय निबद्धस्वेन कर्मणा कर्तुं नेच्छसि यन्मोहात् करिष्यस्य वशोऽपि तत् ईश्वरः सर्वभूतानां हृद्देशेऽर्जुन तिष्ठति भ्रामयन् सर्वभूतानि यन्त्रारूढानि मायया तमेव शरणं गच्छ सर्वभावेन भारत तत्प्रसादात् परां शान्तिं स्थानं प्राप्स्यसि शाश्वतम् इति ते ज्ञानमाख्यातम् गुह्याद्गुह्यतरं मया विमृश्यैतदशेषेण यथेच्छसि तथा कुरु सर्वगुह्यतमं भूयः शृणु मे परमं वचः इष्टोऽसि मे दृढमिति ततो वक्ष्यामि ते हितं मन्मना भव मद्भक्तः मद्याजी मां नमस्कुरु मामेवैष्यसि सत्यं ते प्रतिजाने प्रियोऽसि मे सर्वधर्मान् परित्यज्य मामेकं शरणं व्रज अहं त्वा सर्वपापेभ्यः मोक्षयिष्यामि मा शुचः इदं ते नातपस्काय भक्ताय कदाचन न चाशुश्रूषवे वाच्यं न च मां योऽभ्यसूयति य इमं परमं गुह्यं मद्भक्तेष्वभिधास्यति भक्तिं मयि परां कृत्वा मामेवैष्यत्य संशयः न च तस्मान्मनुष्येषु कश्चिन्मे प्रियकृत्तमः भविता न च मे तस्मात् अन्यः प्रियतरो भुवि अध्येष्यते च य इमं धर्म्यं संवादमावयोः ज्ञानयज्ञेन तेनाहं युष्टस्यामिति मे मतिः श्रद्धावाननसूयश्च शृणुयादपि यो नरः सोऽपि मुक्तशुभाल्लोकां प्राप्नुयात् पुण्यकर्मणां कच्चिदेदच्छ्रुतं पार्थ त्वयैकाग्रेण चेतसा कच्चिदज्ञानसम्मोहः प्रनष्टस्ते धनञ्जय अर्जुन उवाच नष्टो मोहस्मृतिर्लब्धा त्वत्प्रसादान्मयाच्युत स्थितोऽस्मि गतसन्देहः करिष्ये वचनं तव संजय उवाच इत्यहं वासुदेवस्य पार्थस्य च महात्मनः संवादमिममश्रौषम् अद्भुतं रोमहर्षणम्।
व्यास प्रसादात् श्रुतवान् एतद् गुह्यमहं परं योगं योगेश्वरात् कृष्णात् साक्षात् कथयत स्वयं राजन् संस्मृत्य संस्मृत्य संवादमिमम् अद्भुतं केशवार्जुनयोः पुण्यं हृष्यामि च मुहुर्मुहुः तच्च संस्मृत्य संस्मृत्य रूपमत्यद्भुतं हरेः विस्मयो मे महान् राजन् हृष्यामि च पुनः पुनः यत्र योगेश्वरः कृष्णः यत्र पार्थोदनुर्धरः तत्र श्रीर्विजयो भूतिः ध्रुवानीतिर्मतिर्मम ॐ तत्सदिति श्रीमद्भगवद्गीतासु उपनिषत्सु ब्रह्मविद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुनसंवादे मोक्षसंन्यासयोगो नाम अष्टादशोऽध्यायः राम राम।